नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, चैनल का नाम है लेट्स स्टार्ट टू लर्न। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक हिंदी के अंदर किस तरह से होती है वो आपको क्लियर करूँगा। चलिए देखिए दोस्तों, फॉर एग्जांपल मैंने हाफ मिस्टेक समझाने के लिए जेआर टाइपिंग ट्यूटर का एक रिजल्ट ले रखा है, जिसके अंदर बता रखा है कि ये हाफ मिस्टेक किस तरह से हुई है। दोस्तों, ये चित्तौड़गढ़ पूरा वर्ड है। इस वर्ड के अंदर एक तो तरह वर्ड ये एक ऐड हो गया है और यहाँ पर एक ये अधूरा है, इसके डॉट लगेगी। इस तरह से ये हुई हाफ मिस्टेक, मतलब इसको पूरा मिस्टेक नहीं बोल सकते। अब जो किला है इसमें छोटी ई की मात्रा लगाना मिस हो गया, इस तरह से ये हाफ मिस्टेक। सोलापुर है, सोलापुर में जो नीचे मात्रा लगानी थी ऊ की, वो लगाना मिस हो गया, तो इस तरह से ये हाफ मिस्टेक। विजय, विजय के अंदर जो बीच वाला वर्ड है जय, जय टाइप करना था पर ये टाइप कर दिया, तो ये हाफ मिस्टेक। अब जो मानसिंह वर्ड है, मानसिंह वर्ड में एक आ की मात्रा अपन को लगानी थी, वो लगाना भूल गए, तो इसलिए ये हाफ मिस्टेक हुई। वापस में आ की मात्रा लगानी भूल गई, ये हाफ मिस्टेक हुई। इस तरह से आपको पता चलेगा कि हिंदी के अंदर हाफ मिस्टेक इस तरह से होती है। अब जो फुल मिस्टेक बात है, फुल मिस्टेक का मतलब ये होता है फुल मिस्टेक, जो आपने मिस्टेक कर दी, वर्ड टाइप करने में बहुत ज़्यादा गलती कर दी, वो होती है फुल मिस्टेक। जैसे कि एग्जाम्पल से समझते हैं। दोस्तों ये देखिए, महाराणा टाइप करना था, अब इसके अंदर एक आ की मात्रा यहाँ पर गायब है और एक यहाँ पर गायब है, मतलब तीन आ की मात्रा यहाँ पर गायब है, तो इस तरह से ये फुल मिस्टेक हुई ये। और जो प्रताप है, प्रताप में नीचे रे लगाना था और आ की मात्रा, इस तरह से ये फुल मिस्टेक हुई। अब देखिए दोस्तों, भारतीय, भारतीय वर्ड के अंदर भी दो गलतियां हैं, नहीं तीन गलतियां दो दोस्तों। जैसे कि भय, भय लगाना था, भय के साथ ए आता, फिर ई की मात्रा आती और तय के ऊपर भी मात्रा आती, ये तीन या चार गलतियां हो गई। इस तरह से ये पूरा वर्ड गलत हो गया। दोस्तों इस तरह से आपको टाइप करते हुए थोड़ा ध्यान रखना है। आपको फुल मिस्टेक तो कोई हालत में करनी नहीं है, आपको हाफ मिस्टेक हो जाए बाई चांस हो जाए, बाकी आपको एक्यूरेसी बहुत अच्छी रखनी है ताकि आपके स्कोर और अच्छे हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, और आपको किस तरह की वीडियो क्या प्रॉब्लम आ रही है वो आप कमेंट में करिए, बताइए। धन्यवाद दोस्तों।